हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम जानेंगे वेंटिलेक्स एलएस सिरप के बारे में। वेंटिलेक्स एलएस सिरप में दो दवाइयों का कॉम्बिनेशन है जो कफ के साथ म्यूकस की समस्या को ठीक करने के लिए यूज़ की जाती है। ये सिरप विंड पाइप और लंग्स में म्यूकस को पतला करता है, जिससे म्यूकस बाहर निकालने में आसानी होती है। इसके साथ ये सिरप नाक का बहना, छींके आना, आंखों से पानी आना, इन सब समस्याओं को भी ठीक करता है। इस सिरप में लिवोसाल्बुटामोल 1 मिलीग्राम, अम्ब्रोक्सल 30 मिलीग्राम तथा गुआफेंसिन 50 मिलीग्राम पर 5 ml की कंपोजिशन रहती है। इस सिरप को अडल्ट्स 10 ml दिन में 3 टाइम यूज कर सकते हैं। दवाओं से जुड़ी ऐसी और जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।